मैंने ऑर्डर कर दी मीशो से RGB लाइट, जो स्टूडियो बनाने के लिए मुझे चाहिए थी, तो मैंने इसीलिए ये मंगाई है। चलिए इस बॉक्स को अनबॉक्स करके RGB लाइट्स को देखते हैं किस प्रकार से आई हैं RGB लाइट। तो जैसे ही बॉक्स हमने ओपन किया, उसके बाद सामने से 5 RGB लाइट का बॉक्स देखने को मिला। चलिए एक निकाल के देखते हैं इसको, इसके अंदर से क्या निकलता है। इसके साथ एक वाइट कलर की ईयर्स की इसमें वारंटी निकली है और 5 वाट का ये लाइट है। अगर हमारा शॉर्ट पसंद आए तो शॉर्ट को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक